दीदी पानी किसके लिए डाल रहे हो? किसके लिए? बर्ड के लिए। और किसके लिए? किसके लिए डाला है आपने पानी? बर्ड के लिए। और किसको? क्रो को। क्रो के लिए डाला है। और किसके लिए? क्रो। और डॉगी के लिए। डॉगी भी है यहाँ पे। डाल दिया है। ओके चलो चलते हैं।